नमस्ते। आजिर ए प्रस्तुत भिडियोटी हेउची शीत दिने जो नाक बंद हवा, थंडा, ज्वर, छिंक, काश कि नाकरु पानी बाहरिबा एहारी उपरे ए भिडियोटी तैयारी होईची। देखंतु ए मैग्नेट द्वारा सीडेड टोनिफिकेशन मैग्नेट जोटा गोटे पटे हलदिया गोटे पटे धला स्टार मैग्नेट सब कलर मैग्नेट चक्र मैग्नेट ता छड़ा मेथी आपन तो जानी थिबे मेथी दाना हमर घर मानकरे सहजरे उपलब्ध। देखो ट्रीटमेंट फास्ट होची इंडेक्स फिंगर रा जस्ट जॉइंट रा सामान्य तलकू जो पॉइंट दौची आग फास्ट स्टिमुलेट करिवे ए कलम मुने रे हो किंबा पेंसिल रे हो हल्का हल्का प्रेशर दे स्टिमुलेट करिवे। एठी लगेबा हमें कला कलर स्केच पेन। प्रथम थंडा धरे फास्ट अटैक करे तंटी बा गला को अटैक करे तंटीटा गत गत हुए खं खं काशटा हुए से प्रथम गला को अटैक करे। आपण ए पॉइंट आउ गोटे पॉइंट दउची ये होची LU7 एठी लगेबे आपण ब्लैक कलर आउ गोटे पॉइंट होची ता ऊपर को जॉइंट रे जस्ट देखंतु इंडेक्स फिंगर रा से जॉइंट रा साइड को सेठी लगेबा हमें ग्रीन कलर। ताले हमर जो तंटी पाखरे जो टिके खरास भलिया लागुथुबो किंबा तंटीटा गत गत लागे एथिरे हमर आस्ते आस्ते ए कलर द्वारा कमिब जो फास्ट अटैक होई थाए। तापर देखिबा देखंतु एठी गोटे पॉइंट होची LI4 ये होची बॉडी रे जतले पेन हुए ठंडा फंडा धरी जर धरी कि जतबेले ठंडा जर जर लगे पेन हुए अपन ए पॉइंट लगेबे LI4 जॉइंट रे जस्ट ऊपर को इंडेक्स फिंगर रे एठी लगेबे आमे मध्य रेड कलर सेठी ग्रीन कलर ब्लैक कलर लगेले एठी लगेबे रेड कलर। देखो गोटे पॉइंट दे दोची पॉइंट देखै दोची जोटी सेई जगह रे आपण एटा पॉइंट हिसाब रे देखौची चिन्ह दोची किंतु लगेबे सेठी ब्लैक कलर। जहाँ आपण को डिस्कम्फर्ट लागुथुबो ए पॉइंट द्वारा LI4 पॉइंट द्वारा आपण को देहटी भल लागिबो। तापर से लाइन ने आसीबा सेकेंड जॉइंट इंडेक्स फिंगर सेकेंड जॉइंट रे एंती लास्ट को सेठी गोटे पॉइंट अछि LI11 एटा पॉइंट दे कि देखौची आपण को सेठी मध्य लगे आमे ए रेड कलर ताले बॉडी रे होतबा ए जो पेन कसमस लागिबा ए सबुथरो हमको रक्षा करिवो ए दुईटी पॉइंट। ए सब पॉइंट आपण दुई हाथ मध्य लगे पारिबे छोट 2 वर्ष गोटे वर्षर पिला ठू आरंभ करी बुढ़ा पर्यंत मध्य ए पॉइंट सब आपण लगे पारिबे कारण
କାରଣ କଲର୍ ସ୍କେଚ୍ ପେନ୍ ଆପଣ ଉପରେ ଲଗାଉଛନ୍ତି, ଏଥିରେ କିଛି ମେଡ଼ିସିନ୍ ନାହିଁ, ସେଥିପାଇଁ ତା'ର ସାଇଡ଼୍ ଇଫେକ୍ଟ କିଛି ନାହିଁ। ମେଡ଼ିସିନ୍ ଖାଇଲେ ତା'ର ସାଇଡ଼୍ ଇଫେକ୍ଟ ବାହାରିବ। ଏଇ ସ୍କେଚ୍ ପେନ୍ ଲଗେଇକିରି ଆପଣ ଛୋଟଠୁ ବୟସ୍କ ଲୋକମାନଙ୍କ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରିପାରିବେ। ଘରେ ବସିକିରି ନାକ ଚୁଣ୍ଟି ହେଲା, ଜଷ୍ଟ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଦେଖିବେ କେତେ ଆରାମ ମିଳିବ। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କ ରାତାରାତି ବି ସେ ପଏଣ୍ଟଟି ନାକ ଚୁଣ୍ଟା କମିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ ପଏଣ୍ଟଟି ଦେଉଛି, ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ନାକରୁ ପାଣି ବାହାରୁଥିବ କି ନାକ ଚୁଣ୍ଟି ହେଉଥିବ, ବନ୍ଦ ହେଇଯାଉଥାଏ, ତେଣୁ ଏ ରେଡ଼୍ କଲର୍ ମଧ୍ୟ ଏଠି ଲଗେଇବେ ଏଇ ବୁଢ଼ା ଆଙ୍ଗୁଠିରେ। ଏ ପଏଣ୍ଟଟି ହେଉଛି CV22। ତଣ୍ଟି ଫଣ୍ଟି କାଟିଲେ, ତଣ୍ଟି ଯେତେବେଳେ ଆମର କାଟେ ଖରାସ ଭଳିଆ ଲାଗେ, ଖଙ୍ଖ ଖଙ୍ଖ ହୁଅନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ଏଠି ରେଡ଼୍ କଲର୍ ଲଗେଇବେ। ପୁରା ବଡ଼ ଗୋଲ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦି ଆକାରରେ ମଟର ହିସାବରେ ଲଗେଇଦେବେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ପଏଣ୍ଟଟି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଗୋଟେ ବଡ଼ ହିସାବରେ ଏମିତି ଗୋଲ ବୁଲେଇ ଦେବେ। ଏଇ ଜାଗାରେ ଯାହା ତଣ୍ଟି କାଟୁଥିବ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଥିରେ କମିଯିବ। ଏ ଦୁଇଟି ରେଡ଼୍ କଲର୍ ଏହିପରି ଭାବରେ ଲଗେଇବେ, ଦୁଇ ହାତ ଲଗେଇଦେବେ। ଏମିତି ଲମ୍ବା ଗାର ମଧ୍ୟ ବି ଟାଣିପାରିବେ। ଏଥିରେ ନାକ ଚୁଣ୍ଟିବା ବନ୍ଦ ହେବା, ନାକରୁ ପାଣି ବୋହିବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କମିଯିବ। Thank you. Please like, share and subscribe.